तो आज ये लोग हार्वेस्टर को उतार रहे थे, तो हार्वेस्टर के मालिक के साथ ऐसा दुर्घटना हो जाएगा पता ही नहीं था। तो आज जैसे ही सुबह उठा तो मेरे पापा ने एक काम दे दिया। तो ये पंखा का मोटर है, उसे इलेक्ट्रॉनिक दुकान से चेक करवा कर आना था। उसके बाद मैं बाइक लेकर चला जाता हूँ इलेक्ट्रॉनिक की दुकान में। इलेक्ट्रॉनिक की दुकान में पहुंचने के बाद मैंने बोल दिया था मेरे पंखे को जल्दी से ठीक कर दो बोलकर। उसके बाद पंखे के मोटर को डिग्गी में रखकर घर चला आ जाता हूँ। गाड़ी को साइड में खड़ा कर नहाने के लिए चला जाता हूँ। नहाने के बाद और कंटेंट खोजने के लिए बाहर निकल जाता हूँ। उसके बाद मैं अपने चाचा के यहाँ आ जाता हूँ, जहाँ हार्वेस्टर को नीचे उतारा जा रहा होता है। पार्ट 2 चाहिए तो 1 के लाइक टारगेट कंप्लीट करवा दो।